औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हकीम अहमद रज़ा क़ादरी यूनानी दवाखाना से आपकी खिदमत में काली खांसी के लिए बेहतरीन नुस्खा मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। पेश करने से कबल मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ कि आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्त अहबाब को बताएं और दिखाएं। काली खांसी बहुत ख़तरनाक खांसी है और इससे छुटकारा पाने के लिए बहुत बेहतरीन नुस्खा है। मसाले वाले पंसारी जो होते हैं इनसे आपको पीपलें जो होती हैं वो लेकर आनी है। 10 रुपए की पीपलें काफ़ी हैं। छोटी पीपलें, पीपल भी बोलते हैं इसको आप लेकर आएँ और ख़ाली तवे पर आग पर इसको भून लें। भूनने के बाद में आप इसको बारीक पीस लें, बिल्कुल सफ़ूफ बना लें। लगभग 2 या 3 चने के बराबर आपको अलग हटाकर चम्मच वगैरह में इसको रख लें। चम्मच में या किसी छोटी प्लेट वगैरह में इसको रख लें। उसके बाद में 1 चम्मच शहद इसके अंदर मिलाएं और इसको निहार मुँह रोज़ाना तकरीबन 4 से 5 दिन इस्तेमाल करें। काली खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। बहुत शानदार, मुजर्रब, आज़मूदा नुस्खा है। अब तक जितनों को भी हमने ये दिया है अल्हम्दुलिल्लाह वो सब उनको आराम है और सब ने दुआओं से नवाजा है। वीडियो पसंद आए तो आगे शेयर करें और हमें अपनी दुआओं में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।